हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है टेकमिट्स पर। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फिजिट स्पिनर को, जो आजकल की बहुत आम हो गया है, आपको हर आदमी, हर बच्चे के हाथ में फिजिट स्पिनर दिखेगा। जो एक फिजिट स्पिनर वो होता है जो एक हाथ में होता है, उसमें छर्रे लगे होते हैं, वो घूमता है और उसको लोग बहुत ही आजकल इंटरेस्ट ले रहे हैं। तो उसको कैसे एंड्रॉयड में चला सकते हैं अगर आपके पास फिजिट स्पिनर है या नहीं है, ये बहुत ही आसान है। और इसके लिए आपको फिजिट स्पिनर गेम डाउनलोड करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर पे जाइए, यहाँ पे फिजिट स्पिनर टाइप कीजिए, फिजिट स्पिनर टाइप कीजिए और यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। फिजिट स्पिनर टाइप करने के बाद यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस आपके पास दिख रहे हैं आपके उसमें। तो आपको कौन सा डाउनलोड करना है ये आपके ऊपर डिपेंडेंट है। मैं आपको सिर्फ बता सकता हूँ, आपको खुद डाउनलोड करना है। ये बहुत ही अच्छा ऐप है फिजिट स्पिनर, और बहुत सारे ऐप्स हैं फिजिट स्पिनर्स के। तो मैं आपको कह नहीं रहा कि कोई सा आप डाउनलोड कर लें। आप इसके रिव्यूज़ देख सकते हैं, फ़ोटोज़ देख सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना, और लोगों के रिव्यूज़ देख सकते हैं। इसे 4.6 स्टार्स मिले हैं इसको 5 में से। तो आप पे बहुत सारे देख सकते हैं, जैसे इसको देख लिया, इसको तो 5 स्टार्स मिले हैं 5 में से। तो लोगों के हिसाब से आप कमेंट्स देख सकते हैं, रिव्यूज़ देख सकते हैं फिजिट स्पिनर के, हैंड स्पिनर के। तो आप देख सकते हैं। वैसे मैंने एक स्पिनर डाउनलोड किया है, आपको बता देता हूँ। मैं आपको कह नहीं रहा कि यही डाउनलोड कीजिए, क्योंकि मुझे थोड़ा अच्छा लगा, ज़्यादा अच्छा भी नहीं लगा। वैसे मज़ा तो आ रहा है खेलने में। तो आपको मैं दिखा देता हूँ, मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। 100 मिलियन डाउनलोड्स हैं और रिव्यू भी अच्छा खासा है। तो आप ओपन कीजिए डाउन इंस्टॉल करने के बाद। तो आपको स्क्रीन इस तरह दिखाई देगी। इसके कोई प्रॉब्लम है इसे हम ज़्यादा दिखाते हैं। वैसे बहुत अच्छा ऐप है ये। आप इसके देखिए, आप इसके रिवॉर्ड्स अर्न कर सकते हैं, आप सेटिंग मैनिपुलेट कर सकते हैं, साउंड बंद कर सकते हैं, नोटिफिकेशन भी बंद कर सकते हैं अगर आपको लगे तो। वैसे आप देखिए इसको आप कैसे करते हैं। इसको पहले आप घुमाइए, ऐसे हाथ से घुमाइए, टाइमिंग लगेगी, थोड़ा थोड़ा समझ में आएगा, फिर आप तेज़ घुमाइए इसको। वैसे साउंड में ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैं साउंड में खेल के दिखा देता हूँ आपको एक बार। तो यहाँ पे गेम मोड्स भी हैं, आपने टाइम स्पिन तो देख लिया है। गेम मोड्स में आपको दिखा देता हूँ। फास्ट स्पिन भी बहुत अच्छा है, मैंने 2 लेवल कर ही लिए हैं, तीसरा कर लेता हूँ। ऐसा आपको घुमाना है और तेज तेज घुमाना है। न्यू स्पिनर पे क्लिक कर सकते हैं आप देखिए मैंने टारगेट अचीव कर लिया है बहुत। तो ये 40,000 का टारगेट था, मैं 70,000 बना लिए। तो ये स्पिनर गेम बहुत अच्छा लगा मुझे, क्योंकि इसके लेवल्स मुझे बहुत पसंद आए। आप एंड पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, आप इस पे जाइए। दूसरा भी देख सकते हैं, फ्री मोड है। जैसे फ्री मोड में आपको तेज तेज घुमाना है, हाई स्कोर जितना आप बना सकते हैं उतना बनाना है। तो ये है फ्री मोड। अब आप वहाँ पे भी जा सकते हैं टॉस पेन में, तो आपको क्लिक करना है बार बार इसको। देखिए गिर ही गया वैसे तो। वैसे बहुत अच्छा है ये, टाइम निकालने के लिए तो बहुत ही अच्छा ऐप है ये। वैसे आप इसके बहुत से ऐप्स देख सकते हैं। तो मुझे तो अच्छा लगा ये ऐप, वैसे ज़्यादा अच्छा भी नहीं लगा। तो अगर आपको ये ऐप अच्छा लगा और वीडियो भी थोड़ी सी अच्छी लगी, तो आप लाइक करना ना भूलें इस वीडियो को। और अगर आपको लगता है कि इस वीडियो को दूसरे लोगों को भी देखना चाहिए, तो शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने टेकमेट्स को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, आप न्यू सब्सक्राइबर हैं, तो हमारी वीडियोस को देखते रहें, सपोर्ट करते रहें हमारे चैनल को। और अभी के लिए गुड बाय।